मिस्टर भगवंत जी, आपका कॉल बज रहा है। प्लीज़ आप जल्दी कॉल को रिसीव करके बात कर लीजिए। जहाँ पे होंगे भगवंत जी, आप 1 मिनट समय निकालिए और जल्दी ही बात कर लीजिए। आपका भाभी बहुत दिन से आपको कॉल कर रहे हैं। आप जहाँ पे होंगे आप भाभी का कॉल रिसीव कर लीजिए। कॉल कट जाएगा भगवंत जी, जल्दी रिसीव करके बात कर लीजिए। कहाँ पे है भगवंत जी, आप 1 मिनट समय निकालिए और भाभी से बात कर लीजिए। आपको बहुत देर से आपको कॉल कर रहे हैं। प्लीज़ 1 मिनट समय निकालिए।